पापा मम्मा कहाँ चली गई, अभी तक क्यों नहीं आई? सो जाओ, तुम्हारी मम्मा थोड़े दिनों तक आ जाएंगी। लेकिन पापा मम्मा तो पहले कभी अकेला मुझे छोड़कर नहीं गई, फिर आज क्यों चलेगी? वो मासूम चिड़िया अपने पापा से अपनी मामा के बारे में पूछ रही थी, क्योंकि उसके पापा ने उसे नहीं बताया था कि उसकी माँ को तो आज एक चील पकड़कर ले जा चुकी है और अब तो वो चील इसे खा चुकी होगी। गुड़िया चिड़िया अपने पापा से सवाल करते करते सो जाती है। आज तो गुड़िया सो गई है, लेकिन जब सुबह उठेगी तो मैं इसे क्या जवाब दूंगा? रानो, तुम तो मुझे और बेटी को छोड़कर जा चुकी हो, लेकिन अब मैं अकेला अपनी बेटी को कैसे संभालूंगा? गुड़िया का पापा सारी रात जागता रहता है। वो अपनी पत्नी को बहुत याद कर रहा था, क्योंकि गुड़िया अभी बहुत छोटी थी और इसे माँ की बहुत ज़रूरत थी। ऐसे ही सुबह हो जाती है। पापा आज क्या मेरी मम्मा आ जाएंगी? हाँ हाँ बेटा, आ जाएंगी। मम्मा जब आएंगी मैं उनसे नहीं बोलूँगी, वो मुझे क्यों अकेला छोड़कर गई? बेटा, मैं तुम्हें प्यार नहीं करता जो तुम अपनी माँ को इतना याद कर रही हो? पापा आप प्यार तो करते हैं, लेकिन मम्मा के बिना मुझे ये घोंसला अच्छा नहीं लगता। अच्छा, तुम बैठो, मैं तुम्हारे लिए भोजन लेकर आता हूँ। और फिर गुड़िया का पापा गुड़िया के लिए भोजन लेने चला जाता है। जब सोनू चिड़ा बाहर जाता है, इसे वहाँ बबलू तोता मिल जाता है। यार, तुम्हारी पत्नी का सुनकर बहुत अफसोस हुआ। रानो बहुत अच्छी चिड़िया थी, वो हर किसी के काम आ जाती थी। हाँ, लेकिन अब मैं क्या कर सकता हूँ, मैं खुद बहुत परेशान हूँ। गुड़िया तो बहुत याद कर रही होगी अपनी मामा को, क्योंकि वो बहुत छोटी है। हाँ, याद तो कर रही है, लेकिन अभी मैंने इसे ये नहीं बताया कि इसकी माँ ये दुनिया छोड़कर चली गई है। वो ये बर्दाश्त नहीं कर सकेगी। तुम उसे बता दो, समय के साथ उसे समझ आ जाएगी। वैसे मैं तुम्हें एक मशवरा दूं? कैसा मशवरा? तुम दूसरी शादी कर लो, तुम्हारे घर को संभालने वाली भी आ जाएगी और गुड़िया को उसकी माँ भी मिल जाएगी। ये बहुत मुश्किल है, लेकिन किसी के जाने से ज़िंदगी रुक नहीं जाती। हमें कोई ना कोई आसरा ढूंढना पड़ता है। हाँ बबलू, वैसे कह तो तुम ठीक रहे हो। मैं भी गुड़िया की अकेला जिम्मेदारी नहीं उठा सकता। भोजन की खोज में भी जाना होता है और गुड़िया का भी ध्यान रखना होता है। मेरी नज़र में एक चिड़िया है, तुम कहो तो मैं तुम्हें इससे मिलवा सकता हूँ। बबलू, अगर तुम कहते हो तो मैं मिल लेता हूँ। और फिर बबलू सोनू चिड़िया की शादी करवा देता है। शाम को सोनू अपनी नई दुल्हन को लेकर घर आता है। बेटा, ये तुम्हारी नई मामा है। आज से ये हमारे साथ रहेंगी और तुम्हारा ख्याल रखेगी। नहीं, ये मेरी मम्मा नहीं है। मेरी मम्मा का नाम तो रानो है, ये मेरी मम्मा नहीं। बेटा, अब मैं तुमसे और ज़्यादा झूठ नहीं बोल सकता। तुम्हारी माँ को एक चील ने खा लिया था, अब वो कभी हमारे पास नहीं आएंगी। अब यही तुम्हारी मामा है और ये भी तुम्हें ऐसे ही प्यार करेंगी जैसे तुम्हारी मामा करती थी। मेरी मम्मा जैसा कोई नहीं हो सकता, आप झूठ बोल रहे हो। चुप करो, बहुत ज़ुबान चलती है तुम्हारी। अब अगर बोली तो मार खाओगे। ये तुम कैसे बात कर रही हो? आपने इसे सर पर चढ़ाया है, प्यार से बात करके चलो आराम से सो, नहीं तो मारूंगी। भैया, वैसे तुम्हारी नई मामा ठीक कह रही हैं। मैं तुमसे प्यार करता हूँ, फिर भी तुम अपनी माँ को ही याद कर रही हो। गुड़िया सहम जाती है। फिर रात गहरी हो जाती है। फिर गुड़िया का पापा और नई सुंदरी चिड़िया सो जाते हैं, लेकिन गुड़िया सारी रात जागती रहती है और अपनी मामा को याद करती है। और फिर रात के आखिरी पहर उसकी भी आंख लग जाती है। अगली सुबह जब गुड़िया की आंख खुलती है तो उसका पापा घोंसले में नहीं था। वो शायद भोजन की खोज में गया था, जबकि उसकी नई मामा सो रही थी। गुड़िया को बहुत प्यास लगी हुई थी। वो अपनी नई मामा को जगाती है। आंटी, मुझे प्यास लगी है, मुझे पानी पीना है। गुड़िया की सौतेली मामा गुस्से से उठती है। क्या आंटी आंटी लगा रखा है, देख नहीं रही मैं सो रही थी। ओ आंटी, मुझे प्यास लगी थी। तो मैं क्या करूँ? जाओ और जाकर पानी पियाओ। तुम इतनी भी छोटी नहीं हो जो पानी न पी कर आ सको। जाओ, मेरा मुंह क्या देख रही हो? गुड़िया को बहुत प्यास लगी थी। वो थोड़ा थोड़ा उड़ना जानती थी। वो खुद हिम्मत करती है और उड़कर नदी की तरफ चली जाती है। वो नदी पे जाकर पानी पी लेती है
और वहीं एक पेड़ के नीचे बैठ जाती है। पापा तो कह रहे थे वो मेरी नई मामा है, लेकिन वो तो मुझसे मामा जैसी बात नहीं कर रही। फिर वो मेरी मामा कैसे हुई? मामा तो बस एक ही होती हैं जो मुझे छोड़कर चली गई। उन जैसा और कोई नहीं हो सकता। मामा आप मेरे पास होती या मैं भी आपके साथ ही मर जाती। वो छोटी चिड़िया वहीं बैठे अपनी मामा के बारे में सोचती रहती है और फिर ऐसे ही शाम हो जाती है और पापा चिड़िया भी भोजन ढूंढकर वापस आ जाते हैं। गुड़िया कहाँ है? आपकी बेटी तो बहुत बदतमीज़ है। आपके जाने के बाद मैंने इसे प्यार से कहा कि बेटा उठो, उठकर नाश्ता कर लो, लेकिन इसने तो मुझे इतनी बातें सुनाई और गुस्से में चली गई। ये समय हो गया है, अभी तक लौट कर नहीं आई। मैं तो खुद बहुत परेशान हो रही हूँ उसके लिए। गुड़िया कुछ ज़्यादा ही बिगड़ चुकी है, आने दो इसे, मुझे इसके साथ सख्ती करना होगी। आ जाए एक बार घर, इससे पूछता हूँ। सुंदरी चिड़िया इसके पापा से गुड़िया के खिलाफ झूठी बातें करके बहुत खुश हो रही थी और फिर गुड़िया भी घर आ जाती है। आ गई हो? तुम्हारी माँ तो तुम्हें बिगड़ा कर चली गई, अब हमें जीने दो आराम से। अगर तुमने दोबारा अपनी नई मामा से बदतमीज़ी की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। गुड़िया तो बस अपने पापा का मुंह देखे जा रही थी कि एक ही दिन में उसका पापा कैसे बदल गया। उसे ऐसा लग रहा था उसकी माँ के जाने के बाद अब उसका कोई भी अपना नहीं रहा। उसके पापा ने एक बार भी इससे प्यार से बात ना की थी। फिर इसका पापा और इसकी नई मामा भोजन खाकर आराम से सो जाते हैं और वह बस दिल में सोच ही रही होती है। प्लीज़ ऊपर वाले, किसी की भी माँ को अपने पास मत बुलाना, क्योंकि माँ जैसा कोई प्यार नहीं कर सकता। माँ मुझे तुम्हारी बहुत याद आ रही है।